बैठो बैठो ना। क्या हो रहा दिक्कत? रात में बहुत ज्यादा रोना था, कभी नहीं ऐसा रोता था। और टॉयलेट भी किया है। कितना बार टॉयलेट किया? 4-5 बार। पूरा पानी? पानी नहीं। हाँ। सही किया। 4-5 बार किया, सही किया। हाँ। अच्छा। कभी मतलब ऐसे कभी नहीं करता था।